तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। और आज का वीडियो बड़ा ही खास होने वाला है क्योंकि हम जानेंगे जो हमारे वीडियो के पीछे जो बैकग्राउंड आवाज़ आते हैं, छोटे मोटे जो रहते हैं आवाज़, हमें बड़ा परेशान करते हैं और ये बड़ी परेशानी हो जाती है कि उन आवाज़ को कैसे हटाएं। तो ये हर किसी का प्रॉब्लम है, तो इसी प्रॉब्लम के बारे में आज हम बात करेंगे और इसको कैसे क्लियर करते हैं वो भी मैं आपको पूरा बताऊँगा। तो मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हो तो वीडियो के नीचे जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और एक लाइक का बटन भी कर देना। तो चलो ज़्यादा बात नहीं करूँगा, फटाफट मैं लेके चलता हूँ आपको अपने स्क्रीन पे। तो दोस्तों यहाँ पे आ गया हूँ मैं अपने स्क्रीन पे। और जो हमारा प्रॉब्लम है साउंड, बैकग्राउंड साउंड का, उसे क्लियर करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगा एक ऐप का जिसका नाम है ऑडियो लैब। तो मैं आपको प्ले स्टोर पे दिखा देता हूँ उसे। यहाँ पे जैसे ही आप प्ले स्टोर पे आके सर्च करोगे ऑडियो लैब, यहाँ पे जैसे हम सर्च करते हैं ऑडियो लैब, यहाँ पे हमारा ऑडियो लैब आ गया। आप इसे डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करने के बाद कुछ परमिशन मांगे, आप उसे अलाउ कर देना आराम से। तो यहाँ पे मैं इस ऐप को ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यह ऐप हमारा ऐसे स्टार्ट होता है और यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे हमारा बहुत सारा ऑडियो का सिस्टम दिया है। तो हमें बैकग्राउंड का नॉइज़ रिमूव करना है। तो यहाँ पे नीचे जैसे ही आप आओगे, यहाँ पे आपको इस साइड में ये मिल जाएगा नॉइज़ रिमूवर। तो जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आप देख सकते हो, एक मिनट। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑडियो का आइकन मिलेगा जिस पे आप क्लिक करते ही आपका इधर पे सारा वीडियो आ जाने वाला है, जो भी आप बनाते हो या फिर जो अभी आपका वीडियो होता है। तो यहाँ पे मैं अपना एक वीडियो ले लेता हूँ जो मैंने इस वीडियो को बनाने से पहले रिकॉर्ड किया था और यहाँ पे इसका ऑडियो भी सुना देता हूँ आपको, इसमें कितने बैकग्राउंड प्रॉब्लम है। हेलो हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स, वेलकम वेलकम टू टू माय माय यूट्यूब यूट्यूब चैनल। चैनल। और और आज आज के तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे बैकग्राउंड में कितना नॉइज़ है, लेकिन इस वाले वीडियो में कुछ भी नॉइज़ नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे फ़ैन का आवाज़ होता है, जो अलग-अलग बाहर से आवाज़ होता है, तो वो सब है। तो यहाँ पे आपको इधर फोर्थ वाले आइकन पे क्लिक करोगे जैसे ही, रिमूव पे, यहाँ पे इस वाले पे, तो यहाँ पे आपको आ जाएगा। अगर आपके वीडियो में बहुत ज़्यादा ही नॉइज़ है तो यहाँ पे आप इसे फुल कर दो, और थोड़ा बहुत है तो यहाँ पे हाफ़ ही रखना। लेकिन मेरे वीडियो में बहुत ज़्यादा है इसलिए मैं इसे फुल करता हूँ और ओके जैसे ही करूँगा, यहाँ पे आप देखोगे आपके सामने होने लगा है बैकग्राउंड वो नॉइज़ क्लियर। अब आपको मैं अगर सुना के दिखाता हूँ, यहाँ पे आप सुनोगे तो हेलो हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स, वेलकम टू वेलकम माय टू माय यूट्यूब यूट्यूब चैनल। चैनल। और और आज के आज इस के इस वीडियो में वीडियो में हम हम जानने जानने वाले वाले हैं। हैं। तो यहाँ पे आपके सामने मैंने पहले वाला सुनाया और अभी वाला सुनाया, तो इसमें कितना फ़र्क आ चुका है आप खुद ही आप देख सकते हो। तो हम इसे डन करेंगे। जैसे अब इसे डन करेंगे, हमारा एक फ़ाइल में ऑडियो सेव हो जाएगा। अब उस ऑडियो को हम कैसे दोबारा यूज़ करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसे बंद करता हूँ और इसको पूरा क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे आपको कोई भी वीडियो एडिटर ले लेना जिसमें आप अलग से ऑडियो लगा पाओ। तो यहाँ पे मैं एक नॉर्मल वीडियो एडिटर ले लेता हूँ जिससे मैं अपने छोटे-मोटे वीडियो एडिट करता हूँ। तो यहाँ पे ले लेता हूँ और मैं वो वाला वीडियो लेता हूँ जिसमें मैंने ऑडियो रिमूव किया। तो यहाँ पे मेरा ये वीडियो था जिसमें मैंने ऑडियो रिमूव हेलो किया था। फ्रेंड्स, वेलकम टू वेलकम माय टू माय यूट्यूब यूट्यूब चैनल। चैनल। और और आज के आज इस के इस वीडियो वीडियो देखा आपने कि मैंने इस वीडियो का ऑडियो कैसे उधर पे रिमूव किया। अब क्या करना है हमें, इस वाले ऑडियो को म्यूट करेंगे यहाँ से और इधर ऐड ऑडियो पे जैसे क्लिक करेंगे और साउंड पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे आपका लोकल फाइल है। तो लोकल फाइल में आप देख सकते हो यहाँ पे ओपन फ्रॉम में जैसे ही क्लिक करते हो, आपको इधर पे अभी कुछ दिखेगा नहीं। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करके ऑडियो पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपके फाइल आ गए हैं और नॉइज़ रिमूवर का हमारा जो फाइल था वो भी आ गया है। तो हमारा ये वाला ऑडियो था, तो हेलो इस ऑडियो फ्रेंड्स, को आप वेलकम सुन टू माय सकते यूट्यूब हो। चैनल। और और आज के आज इस के इस वीडियो में वीडियो में हम हम जानने जानने वाले हैं। वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने अब इस ऑडियो को लगा लिया है। अब आपको मैं एक बार सुनाऊँ तो हेलो हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स, वेलकम टू वेलकम माय टू माय यूट्यूब यूट्यूब चैनल। चैनल। और और आज के आज इस के इस वीडियो में वीडियो में हम हम जानने जानने वाले हैं। वाले तो अब आप देख सकते हो कि इसमें कितना फ़र्क हो चुका है, आपका बैकग्राउंड पूरा क्लियर हो चुका है। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था इसी ऐप के बारे में कि ये कितना आसान है, आपको सिर्फ डाउनलोड करना है एक ऐप। तो यहाँ पे मैंने आपके सामने इधर पे ऑडियो लगा दिया है। अब हम इसे जैसे ही सेव वाले इधर एक्सट्रैक्ट मतलब एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे और सेव कर लेंगे, तो ये हमारा वीडियो सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा वीडियो सेव हो रहा है। अब हमारा परफेक्ट सेव हो गया। अब मैं आपको एक और बार प्ले करके दिखा दूँ। हेलो हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स, वेलकम टू वेलकम टू माय माय यूट्यूब यूट्यूब चैनल। चैनल। और और आज के आज के इस इस वीडियो में वीडियो में हम हम जानने जानने वाले वाले हैं। हैं। तो जैसा कि आपने देखा दोस्तों, मैंने कितने आसानी तरीके से बस एक ऐप डाउनलोड किया और उसी से मैंने हर एक चीज़ किया। उसका पहले ऑडियो रिमूव किया, फिर इस ऑडियो को सेव किए हुए ऑडियो को एक नॉर्मल वीडियो एडिटर में जाके उसे लगा दिया और उसे सेव कर दिया। तो हमारा वीडियो बन गया परफेक्ट और उसमें कोई भी नॉइस नहीं था। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो। और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाना मत भूलना।
मिलेंगे अपने एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।